हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू करंट एग्जाम यूट्यूब चैनल आरआरबी जेई 2019। जो भी फिलहाल आपकी 22 मई से लेकर और आपकी 2 जून तक जो आपकी सीबीटी 1 की एग्जाम हुई है जेई के अंदर, जानेंगे इस वीडियो के अंदर उसकी कितनी क्या कट ऑफ रहने वाली है। साथ ही आपको डिस्कस करेंगे जिसके फैक्टर हैं जो कट ऑफ पर पढ़ने वाले, सब कुछ इस वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटा सा क्वेश्चन है, जिस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। क्वेश्चन आपकी जो जेई की एग्जाम हुई थी आपकी 23 मई को 2019 को, उसके अंदर ये पूछा गया था कि कथकली लोक नृत्य कहाँ का है। आपके सामने चार ऑप्शन है, केरल, तमिलनाडु, गुजरात और राजस्थान। तो इन चार ऑप्शनों में से एक सही आंसर है। आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। अब बात कर लेते हैं जो आपकी कट ऑफ पर जो इफेक्ट पड़ने वाले हैं फैक्टर्स का। तो सबसे पहले आपका फैक्टर नंबर 1 है जो आपका पेपर लेवल, कि आपका पेपर लेवल कैसा आया था, किस डेट को आपका एग्जाम हुआ था, आपका पेपर का लेवल इजी था या हार्ड था या मॉडरेट था। इसका भी इफेक्ट पड़ता है आपकी जो कट ऑफ पढ़ने आएगी उस पर। दूसरे नंबर पर आता है आपका जो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स, के कितने नंबर लोग ने रजिस्ट्रेशन किया था, कितनों ने एग्जाम दिए। और आपको बता दूं जो इस बीच में एक वो चला था ना कि आपके एग्जाम की डेट कैंसिल हो गई थी, उस वजह से भी कई स्टूडेंट्स एग्जाम नहीं दे पाए थे। तीसरा इफेक्ट पड़ता है आपका नॉर्मलाइजेशन को लेकर। जी हाँ, अगर आपका पेपर इजी आया है तो आपके कट ऑफ जो आपके नंबर आएंगे वो कम हो जाएंगे। अगर आपका जो पेपर हार्ड आया है तो आपके नंबर बढ़ जाते हैं। तो नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट भी आप पे पड़ने वाला है, क्योंकि आरआरबी पहले ही आपको बता चुका था पेपर अगर मल्टीपल शिफ्ट के अंदर होगा तो आपकी नॉर्मलाइजेशन पक्की होगी। चौथा इफेक्ट पड़ता है आपका जोन का। जी हाँ, आपकी जो जोन वाइज कट ऑफ अलग जाती है तो जोन का भी आपका इफेक्ट पड़ने वाला है। साथ ही फैक्टर पड़ता है जो आपका कैटेगरी का, कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, तो सबकी अलग अलग कट ऑफ जाती है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो आपकी कट ऑफ पर निर्धारित करने में काम आते हैं। आप आपको बता दूं जो आपकी जेई के एग्जाम जो हो रही है वो आपकी 13,487 पोस्टों पर हो रही है। इसके अंदर जो टोटल रजिस्ट्रेशन हुए थे वो आपके 30 लाख रजिस्ट्रेशन हुए थे। लेकिन जो आपके इसके बाद में रजिस्टर होने के बाद में जो टोटल आपके फॉर्म भरे गए थे 25 लाख भरे गए थे, 5 लाख फॉर्म कैंसिल हो गए थे क्योंकि उन्होंने पेमेंट नहीं किया था और किसी कारण से आपके कैंसिल हो गए थे। आपके जो सीवीटी 1 के अंदर जो स्टूडेंट्स एग्जाम दिए उनके जो टोटल नंबर वैकेंसी हैं फॉर सीवीटी 2 के लिए, वो आपको बैठेंगे 2,02,305 विद्यार्थियों को सीवीटी 2 के लिए पास किया जाएगा। जी हाँ, आपकी जो 15 गुना वैकेंसी जो एग्जाम वैकेंसी उसके 15 गुना विद्यार्थियों को इसके अंदर पास किया जाने वाला है। अब बात कर लेते हैं जो आपकी एग्जाम हुई है, 12 दिन हुई एग्जाम हुई है आपकी, 22 मई से लेकर आपकी 2 जून तक हुई है। पहला शिफ्ट का टाइम था आपका 9 बजे से लेकर 10:30 बजे तक। दूसरे शिफ्ट का टाइम था 12:30 बजे से लेकर 2 बजे तक। और तीसरे शिफ्ट का शाम को था 4 बजे से लेकर 5 बजे तक। तो आपकी मल्टीपल शिफ्ट के अंदर एग्जाम हुई है, तो इसके अंदर आप देख सकते हो। तो आपके इसके अंदर नॉर्मलाइजेशन होना पक्का है। और इसके अंदर बात की जाए तो नेगेटिव मार्किंग की, तो नेगेटिव मार्किंग आपको 1/3 देखने को मिली थी। और इसके अंदर बात की जाए आपके पैटर्न की, तो आपने एग्जाम दिया होगा तो आपको पैटर्न पता है। आपको मैथ पूछी गई थी, रीजनिंग आई थी, जनरल अवेयरनेस आई थी और जनरल साइंस आई थी। इसके अंदर आपको 100 नंबर के 100 क्वेश्चन पूछे गए थे और 90 मिनट का टाइम मिला था। इसके अंदर मैं आपका ज़्यादा समय खराब नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। अब बात करें इसके अंदर आपके जो मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स है वो कितने क्या रखे गए हैं। आपको बता दें जो जनरल के लिए रखे गए थे वो आपके 40% रखे गए थे, ओबीसी के लिए 30% रखे गए थे, एससी के लिए 30% और एसटी के लिए 25% रखे गए थे। ये तो मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स है कि आपको इतना स्कोर तो करना ही होगा। इसके अलावा आपकी जोन वाइज कट ऑफ अलग जाएगी, साथ ही जो आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ अलग जाएगी। अब बात कर ले जो आपकी कौन इस सिलेक्शन जो सिलेक्शन होगा उसको कौन कौन से प्रोसीजर होने वाला है। फेज 1 के अंदर आपका सीबीटी 1 का एग्जाम होगा। जैसे सीबीटी 1 के अंदर आपका शॉर्ट लिस्ट स्टूडेंट्स होंगे, उनका 15 गुना विद्यार्थियों को पास किया जाए, करीब 2 लाख विद्यार्थियों को, 2 लाख विद्यार्थी सीबीटी 2 की एग्जाम देंगे। तो थर्ड फेज के अंदर आपका होगा मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, साथ ही आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब बात कर लेते हैं जो आपकी सीबीटी 1 की जो कट ऑफ कितनी क्या जाने वाली है। बात करें इसके अंदर जो कैटेगरी वाइज, तो कैटेगरी के वाइज जो जनरल की कट ऑफ जा सकती है, मैं बात कर रहा हूँ 100 नंबर में से, क्योंकि जो आपका पेपर हुआ है वो 100 नंबर का हुआ है। तो 100 नंबर में से बात की जाए तो जो जनरल के 60 से 70 मार्क्स तक आ रहे हैं वो अपने आप को सेफ मान सकते हैं। बात की जाए ओबीसी की, ओबीसी कैटेगरी के अंदर जिनका स्कोर 55 से 65 मार्क्स आ रहा है वो अपने आप को सेफ मान सकते हैं और सीबीटी 2 की तैयारी कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर बात की जाए एससी कैंडिडेट्स की, तो एससी कैंडिडेट्स के लिए 45 से 55 नंबर, जी हाँ 100 में से 45 से 55 नंबर आ रहे हैं, वो अपने आप को सेफ मान सकते हैं। चौथे नंबर पर बात की जाए एसटी कैटेगरी की, तो एसटी कैटेगरी के अंदर आपके जो स्कोर अगर 40 से 50 मार्क्स आ रहा है तो जो विद्यार्थी अपने आप को से मान सकते हैं। तो ये आप अपनी कट ऑफ देख सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो ये कट ऑफ को लेकर एक वीडियो था कि कितनी क्या कट ऑफ जाने वाली है। और अभी तक आपने सीबीटी
तैयारी शुरू नहीं की है तो जल्दी से शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसके अंदर भी आपको ज़्यादा दिन का टाइम नहीं मिलेगा। जैसे ही एनटीपीसी की एग्ज़ाम हो जाएगी, आपकी सीवी 2 की एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और किसी प्रकार का डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। साथ ही हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपने कितने क्या क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे जो सीबीटी 1 का एग्ज़ाम हुआ था 22 मई से लेकर आपका 2 जून तक। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि कितने क्या क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट किए थे और आपको कितना क्या सही लग रहे हैं।